केजरीवाल जी को चाहिए कांग्रेस का समर्थन। उफ, आज वह पार्टी इनके लिए ईमानदार हो गई जो 2014 में इनके लिए सबसे ज़्यादा भ्रष्ट थी। आज तो मेरे ख्याल से चिदंबरम जी भी गंगा जी नहा गए होंगे और शीला दीक्षित कॉमनवेल्थ में नहा गई होगी। और राहुल बाबा तो जी टू जी सब जी है ना, जमीन जी कोला जी सब में मुक्त हो गए हैं। केजरीवाल जी मरे जा रहे हैं, वो गठबंधन के लिए कांग्रेस पर चिल्ला रहे हैं। कमाल की बात है यार। अरे भाई केजरीवाल जी, यदि आपने कार्य किया होता तो आपको गठबंधन की आवश्यकता नहीं होती। इसलिए आप ये देखिए क्या हालत बना दी केजरीवाल ने आप लोगों की। आप लोग तो किसी को मुंह दिखाने के लायक भी नहीं छोड़ा। ये सत्ता का लालची इंसान है, इसे किसी भ्रष्टाचार मुक्त देश से या भ्रष्टाचार मुक्त दिल्ली से कोई मतलब नहीं है। ये गधे को भी बाप बना सकते हैं। राजनीति में ये लोग सत्ता पाने के लिए कुछ भी कर सकता है ये शख्स जिसका नाम है केजरीवाल। वाओ, मानना पड़ेगा केजरीवाल जी आपको। आपने तो साला अच्छे अच्छों को पीछे छोड़ दिया। कल तक सभी नेताओं को भ्रष्ट बताने वाला रामलीला मैदान में अन्ना हजारे के सामने अपने आप को एक अलग इंसान बताने वाला, मुझे लगता है कि वो सबसे भ्रष्ट आदमी बन चुका है। मेरे हिसाब से अब आप यों को सोच लेना चाहिए कि केजरीवाल ने कहा था मैं कसम खाता हूँ गठबंधन नहीं करूँगा, और आज कांग्रेस गठबंधन नहीं कर रही है तो ये कांग्रेस को गाली देने पे लगा है। वाव शीला दीक्षित जी, ये है आपकी जीत और ये है केजरीवाल के मुंह पर करारा तमाचा आपके द्वारा। कुछ भी हो, करप्शन हुआ होगा, परंतु कांग्रेस के शासन में दिल्ली के अंदर कार्य भी बहुत हुए हैं, उसको नकारा नहीं जा सकता, परंतु भ्रष्टाचार भी हुआ है, इसलिए मैं उनका समर्थन भी नहीं कर सकता। वो केजरीवाल ही कर सकता है भाई, है ना। मेरे मुझे लगता है आप ये जो हैं आज सिर धुन रहे होंगे बेचारों को, ना तो निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। वाह केजरीवाल केजरीवाल, वाह रे केजरीवाल। डूब मर चुल्लू पर पानी में, कहीं सड़क टूटी फूटी पड़ी हो उसमें थोड़ा सा पानी भर गया हो, आज बारिश हुई है उसमें नाक दे ले, दम घोट ले अपना।